बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। और ये हैं स्नैपड्रैगन और डॉग फ्लावर्स इनको कहते हैं। और ये गुच्छों में खिलते हैं। एक स्टॉक के ऊपर बहुत सारी बड्स आती हैं और बहुत सारे फ्लावर्स आते हैं। और इनकी शेप डॉग के जो फेस होता है उसकी तरह होती है, यानी कि ये ओपन होते हैं। तो इनका नेम शायद इसी वजह से डॉग फ्लावर है। और ये है स्नैपड्रैगन, खूबसूरत प्लांट्स। और ड्रैगन यानी कि सोया हुआ ड्रैगन। तो खूबसूरत फ्लावर्स हैं और ये बहुत सारे कलर्स में होते हैं, बहुत सारे रंगों में होते हैं। और जितने भी कलर्स हैं इनकी खुशबू होती है। सब ये सेंटेड प्लांट हैं और सबके जो सेंट होती है, जो खुशबू होती है, वो एक दूसरे से डिफरेंट होती है। और ये सेंटेड प्लांट बहुत अच्छी, इनकी हल्की सी फ्रेगरेंस होती है। अगर ये रेड कलर में है तो इसकी खुशबू और तरह की है, अगर ये येलो कलर में है तो थोड़ी सी और तरह की हो जाती है और थोड़ी सी लाइम टाइप की इसकी खुशबू हो जाती है। ऐसे ही ऑरेंज कलर में कुछ और खुशबू है और वाइट कलर में कुछ और खुशबू है। लेकिन जो येलो कलर में है उसकी सबसे जो सेंट है वो तेज़ है। और सेंटेड प्लांट हैं और खूबसूरत प्लांट्स हैं। तो इनके साथ दूसरे फ्लावर्स भी ब्लूमिंग पे आ रहे हैं और ये है मैजेंटा कलर। और ये तमाम जो प्लांट्स हैं, जो फ्लावर्स हैं, इनके जो भरे भरे से फ्लावर्स होंगे, यानी कि मैंने वीडियो बनाई है स्टेप बाय स्टेप। एक माह में या तकरीबन 3 वीक्स में, 3 हफ्तों में मैंने ये कंप्लीट की है वीडियो। अभी तो बहुत कम फ्लावर्स हैं लेकिन बाद में ये स्टॉक फुल हो जाती है, फ्लावर से भर जाती है। और ये लाइम कलर में है और इसकी जो खुशबू है वो सबसे तेज़ है। और ये अपनी फ्रेगरेंस की वजह से बहुत खूबसूरत लगते हैं। और इनकी छोटी छोटी सी पनीरी जो थी वो जब हमने छोटी छोटी सी सेपरेट की थी, तकरीबन नवंबर का मंथ था। और ये आप पनीरी में ले आएँ तो आपको बहुत सारे इसके कलर्स मिल जाएंगे। अगर वन बाय करेंगे तो वो थोड़ा महंगा भी होगा और इसमें कलर भी आपको एक दो मिलेंगे। अगर हम पनीरी लेकर आते हैं, छोटी छोटी सीडलिंग्स लेकर आते हैं, और ये पिंक कलर में है जिसकी बड्स बनी हुई हैं। और जब ये बिक हो जाती है स्टॉक, इस पे बहुत सारे फ्लावर्स आकर तो वो गुच्छों में एक लॉन्ग जो फ्लावर, एक बिग फ्लावर इसका नज़र आता है। तो इस वीडियो में हम बिग फ्लावर भी देखेंगे क्योंकि ये मैंने तकरीबन 15 डेज़ में या 20 डेज़ में इसको मैंने कंप्लीट किया है इसको। तो इसके हम ये फ्लावर्स ज़्यादा होते हुए भी देखेंगे। और जब इसकी सीडलिंग्स मैं लेकर आई थी तब इसको सेपरेट किया था और इनको हमने बहुत सारे पॉट्स में लगाया था और उसमें सोइल मिक्स भी बताई थी मैंने। इस चैनल पे होगी या मेरे दूसरे चैनल पे होगी, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैं लगा दूंगी। सोइल मिक्स भी बनाई थी और बहुत सारे पॉट्स में इनको सेपरेट भी हमने किया था। तो अब ये बड़े हो चुके हैं, बल्कि ब्लूमिंग पे आ चुके हैं। छोटे छोटे से ये बेबीज थे जिनको सेपरेट किया था। और उस वक्त सर्दी थी, नवंबर का मंथ था, लेकिन सर्दी नहीं थी आई, वो दिसंबर के एंड में सर्दी आई थी। तो अच्छा सा मौसम था, ना बहुत सर्दी थी ना बहुत गर्मी थी। तो इनको बहुत सारे जो डिस्पोजेबल कप्स वगैरह और पॉट्स वगैरह में मैंने इनको सेपरेट किया था। तो जो सर्दियों के दिन होते हैं तब इनकी सोल जल्दी से ड्राई नहीं होती। तो फिर हम इनका वेट करते हैं और जब सूरज नहीं आ रहा होता और सोल जल्दी ड्राई नहीं होती तो बाज़ अवत इनके जो लीव्स होते हैं येलो होना शुरू हो जाते हैं। तो मीन्स कि इनका पानी ड्राई नहीं हो रहा। छोटे छोटे से बेबीज होते हैं, इनकी इतनी नीड भी नहीं होती, ना खाने की ना पानी की। तो छोटे छोटे जो बेबीज थे उनकी जल्दी सोइल ड्राई नहीं हो रही थी। तो उनकी फिर गोडी करनी चाहिए कि जल्दी जल्दी इनकी सोइल ड्राई हो और इनके लीव्स येलो ना हो। और बहुत सारे जो बेबी प्लांट्स होते हैं वो बाज़ का डाई भी हो जाते हैं। तो बजाय डाई हो हमारे प्लांट और धूप भी नहीं आ रही होती और सोइल ड्राई भी नहीं हो रही होती, तो इसका यही हल होता है कि हम इसकी गोडी करें। तो जब थोड़ी सी धूप आती है, धूप वाले दिन आते हैं और बहुत अच्छा सा मौसम आता है, स्प्रिंग सीज़न आता है, फरवरी का मंथ। तो फरवरी के मंथ में सूरज आ रहा होता है तो फिर इनकी जो ग्रोथ है वो स्टार्ट हो जाती है।
तो उस वक़्त जब ये थोड़े बिग होते हैं और बडिंग्स पे आते हैं, तब हम इनको लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हैं और देख लें कि इनकी सॉइल ड्राई हो चुकी है। अगर नहीं हुई है तो फिर इनको कोई भी फर्टिलाइज़र या वॉटरिंग नहीं करेंगे। जब ये पानी माँगे तब हम इनको वॉटरिंग करेंगे। और जब इनकी बडिंग आ जाती हैं, स्टार्ट हो जाती हैं, तब फिर इनकी थोड़ी-सी रिक्वायरमेंट होती है फर्टिलाइज़र की। तो लिक्विड फर्टिलाइज़र इनको थोड़ा-थोड़ा सा डाल दें, बहुत ज़्यादा डाइल्यूट किया हुआ, और फिर ये जो है अपनी अच्छी सी ग्रोथ करते हैं और इनकी बड्स आती हैं और इनके अच्छे फ्लावर्स आते हैं। इसके साथ-साथ हमें फर्टिलाइज़र के साथ-साथ मौसम भी देखना है कि मौसम इनका आइडियल हो, आइडियल टेम्परेचर हो, तो फिर ये ब्लूमिंग पे आते हैं। अगर मौसम अच्छा नहीं होगा और बाज़-औक़ात हमारी बहुत ज़्यादा बारिशें हो जाती हैं, तो फिर भी इनमें वाटर बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो उन दिनों में आप ख़्याल रखें कि इनके ड्रेनेज होल जो होते हैं वो बंद ना हो जाएँ। तो उनको भी खोलें और इनकी थोड़ी केयर करनी पड़ती है। अगर इनके ऊपर प्लास्टिक शीट्स लगा दें, छोटे-छोटे बेबी प्लांट्स थे, तो इनकी नीड इतनी ज़्यादा नहीं थी, तब मैंने इनको कवर भी किया और थोड़ा-सा बचाया उस मौसम से और केयर की। छोटे बेबी प्लांट्स की केयर करनी पड़ती है। आप एक पॉट के ऊपर दूसरा पॉट भी रख सकते हैं। अब ये थोड़े दिनों के बाद की वीडियो है और इसमें ये जो बड्स बनी हुई थी, इसमें रेड फ्लावर्स आए हैं। रेडिश से थोड़े ऑरेंज से और ये पिंक कलर में जो छोटे थे फ्लावर्स वो बिग हो चुके हैं और जिनकी बड्स आ रही थी वो अब स्मॉल साइज़ में है। और बाहर का मौसम आ चुका है और बहुत खूबसूरत सा मौसम आ चुका है। ये थोड़े बिग भी हो चुके हैं। तो इन्होंने सर्दियों का मौसम भी देखा, उससे पहले गर्मी थी, वो भी मौसम देखा जिसमें नॉर्मल टेम्परेचर था और छोटे बेबीज़ थे, फिर बाद में ये बिग हो गए। उनकी छोटे जो प्लांट्स होते हैं, उनकी केयर करनी पड़ती है और जब ये बड़े हो जाते हैं, फिर इनको नीड होती है फर्टिलाइज़र की। तो अब इनके बहुत खूबसूरत से कलर्स आ चुके हैं और इनमें बहुत सारे फ्लावर्स भी आ चुके हैं। एक जो स्टॉक होती है उसपे बहुत सारे फ्लावर्स हों तो वो एक बिग फ्लावर दूर से लगता है, लेकिन ये बहुत सारे छोटे-छोटे से फ्लावर्स हैं और ये मैरून कलर में है और खूबसूरत कलर है और बहुत सारे कलर्स आपको मिल जाते हैं जब आप सीडलिंग्स लेकर आते हैं। तो अब इनकी नीड थी, बहुत प्यारा मौसम जो स्प्रिंग सीज़न था, तो इसको फिर मैंने लिक्विड फर्टिलाइज़र दी। 1-2 मरतबा बस दे देते हैं, 1 वीक के बाद इनको बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती। फिर ये ऐसे ही बढ़ते रहते हैं और खूबसूरत लगते हैं। तो इनकी जो वॉटरिंग होती है, जब गर्मियाँ आती हैं, अब बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर हो चुका है, तो अब हम इनको फुल धूप में नहीं रखेंगे। इन्होंने फ़रवरी के मंथ में धूप को बहुत एन्जॉय किया है और ये हैप्पी रहे हैं और बढ़ते रहे हैं। लेकिन जब हार्श वेदर आता है तब ये थोड़े से मुरझा जाते हैं और सही तरह से ब्लूमिंग भी नहीं करते हैं और बहुत ख़राब से हो जाते हैं। और इनके जो साइड ब्रांचेस होती हैं, जो इनके बेबी प्लांट्स इनके साथ जो ग्रो कर रहे होते हैं, वो भी लटकने शुरू हो जाते हैं। तो इस वक़्त इनको बहुत ज़्यादा गर्मी है, ये नहीं है कि इनमें पानी नहीं है, पानी भी इनका बार-बार ड्राई होगा और इनको हम बार-बार वॉटरिंग भी करेंगे, लेकिन जब तक सॉइल ड्राई ना हो तब हम वॉटरिंग नहीं करेंगे। बाज़ औक़ात ये बहुत गर्मी में नीचे को लटक जाते हैं, लेकिन इनकी प्रॉब्लम पानी नहीं होता, तब इनकी प्रॉब्लम बहुत गर्मी होती है। तो इसके ऊपर फिर कोई पुरानी शीट्स या बेडिंग्स लगा दें, तो ग्रीन नेट है तो ग्रीन नेट लगा दें, लेकिन थोड़ा थिक होना चाहिए। बेडिंग से थोड़ी ज़्यादा छाँव हो जाती है, इसे मैं बेडिंग से लगा देती हूँ। जो ग्रीन नेट बहुत बारीक सा होता है, उसके ऊपर फिर मुझे दोबारा से शीट्स लगानी पड़ती हैं। तो बहुत सारे जो फ्लावर्स होते हैं, वो पानी की कमी की वजह से भी ड्राई होते हैं और थोड़े से मुरझा जाते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा धूप की वजह से भी ये डिस्टर्ब होते हैं। तो फिर इनको हम इज़ाफ़ी शेड देते हैं। वैसे तो ये धूप के प्लांट हैं, लेकिन सर्दियों की धूप के, गर्मियों की धूप को लाइक नहीं करते हैं। फिर हम इनको शेड प्रोवाइड करते हैं और ये फिर हैप्पी रहते हैं। आउटडोर ही हैं, अपनी जगह पर ही हैं, बस मैंने इनके ऊपर थोड़ी-सी
जो है शीट्स और बेडिंग्स वगैरह इनके ऊपर डालती हैं। तो अब बहुत गर्मी में तो कोई फर्टिलाइज़र हम इनको नहीं देंगे, और सर्दियों में 1 वीक के बाद हम इनको तब देते हैं जब ये ग्रोथ पे हों। जब बेबी प्लांट्स हैं तब तो 1 मंथ में इन्होंने ना तो ग्रोथ की थी और ना ही ये बिग हो रहे थे और ना ही इनकी सॉइल ड्राई हो रही थी। तो फिर ये है कि हम तब सब कुछ रोक देते हैं। जो इनकी सॉइल बनाएँगे वो इतनी भी ज़्यादा खाद उसमें भी नहीं डालेंगे, लेकिन गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट वगैरह उसमें ऐड कर देंगे। और छोटे बेबीज़ होंगे इसलिए हम कम खाद इसमें डालेंगे और ज़्यादातर सॉइल ही होगी, वरना सीडलिंग्स भी जल सकती हैं। बहुत ज़्यादा अगर इनमें खाद हो जाए या बहुत ज़्यादा वाटरिंग हो जाए तो छोटे-छोटे जो बेबी प्लांट्स होते हैं वो जल जाते हैं। जब अच्छा सा मौसम आए और इनकी थोड़ी-सी ग्रोथ हो, थोड़े बिग प्लांट्स बन जाएँ, तब इनकी गोडी करें और उनमें खाद ऐड कर दें। बस हल्की-हल्की सी और थोड़ी-थोड़ी सी खाद डालें, इनको बहुत ज़्यादा खाद पसंद नहीं है। ये मौसम के हिसाब से चलते हैं, जब अच्छा सा इनका आइडियल मौसम हो, तब ये बढ़ते हैं, वरना ये जो है नहीं बढ़ते हैं। बहुत ज़्यादा सर्दी में नहीं बढ़ेंगे, बहुत ज़्यादा गर्मी में भी ये नहीं बढ़ेंगे। तो ये मॉर्निंग ग्लोरी भी साथ में ब्लूम कर रही है, और ये उससे भी अगले जो 3-4 दिन थे उनके बाद मैंने ये वीडियो बनाई है, क्योंकि अब बहुत से जो फ्लावर्स थे वो फेड भी हो रहे थे और जो बेबी फ्लावर्स थे और वो ब्लूमिंग पे आ चुके थे, और जिनके कलर्स पहले हमने नहीं देखे थे अब वो भी जो है फ्लावर्स बन चुके थे। और ये जो छोटा सा रेड कलर में फ्लावर था ये भी बिग हो चुका है, और साथ साथ इनके जो फेड हुए फ्लावर्स होते, और ये पेटूनिया में एक और पर्पल कलर आया है, और इसकी जो साइड्स हैं वो वाइट कलर में है। और सीडलिंग्स का यही फ़ायदा होता है, और अगर हम सीड से इनको ग्रो करते हैं तब भी बहुत सारे कलर्स हमें मिल जाते हैं। और इनका यही फ़ायदा होता है कि हम सीडलिंग्स लाएं और उनको लगाएं और फिर बहुत सारे कलर्स को इंजॉय करें। तो अब देखते हैं कि ये कितने दिनों तक चलते हैं, क्योंकि जो है बहुत गर्मी अगर आ जाएगी तब इनका जो लाइफ सर्कल है वो पूरा हो जाएगा, और बाज़ ये बरसात के मौसम तक चलते हैं। और नेक्स्ट जो सितंबर का मंथ, अगस्त अगस्त और सितंबर तक ये चलते रहते हैं, और बाज़ ये जल्दी ही जो है वो ख़त्म हो जाते हैं। ये पेरिनियल्स नहीं होते, ये एनुअल प्लांट्स होते हैं, और इनका जो लाइफ सर्कल है 1 साल में पूरा हो जाता है। 6 मंथ में, 7 मंथ में इनकी लाइफ जो होती है वो कंप्लीट हो जाती है। इसमें ये हमको बहुत सारे सीड्स भी दे देते हैं, और बहुत सारे जो प्लांट्स होते हैं इनके बहुत अच्छे सीड तब बनते हैं जब इनकी एंडिंग होती है। जब एंड्स पे होते हैं और जब ब्लूमिंग इनकी स्टार्ट होती है तब ये ब्लूमिंग करते हैं और ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन जब इनका सीज़न जा रहा होता है तब इन पर सीड्स भी बनते हैं, तो इनको हम कलेक्ट करके नेक्स्ट ईयर के लिए इनको हम रख सकते हैं, सेव कर सकते हैं। तो इनको प्लास्टिक बैग में ना डालें। अगर प्लास्टिक बैग में आप इनको सेव करेंगे तो उसमें इनको फंगस लग जाता है। आप कोई अखबार का या किसी कॉपी का कोई पेपर ले लें, तो उसमें आप इनको रख के तो बंद करके रख लें, और ये फिर सेफ रहते हैं। और मैंने भी इनके बहुत सारे जो सीड्स हैं पहले कलेक्ट किए हुए हैं, और जब मैंने इनको प्लास्टिक बैग में डाला तो उनको नेक्स्ट ईयर तक फंगस लग जाती है। और अगर आप प्लास्टिक बैग में डालना चाहते हैं तो उसको पहले अच्छी तरह से ड्राई कर लें। और बाज़ तो ऐसा होता है कि वो अच्छी तरह ड्राई भी हुए होते हैं लेकिन फिर भी उसमें नमी होती है प्लास्टिक बैग्स में। तो इनको अगर पेपर जो होते हैं कॉपीज़ के और जो अखबार के पेपर्स होते हैं, अगर मैंने उनमें रैप करके रखा है तो ये 2-3 साल तक चल जाते हैं। लेकिन कोशिश करें कि 1 साल के बाद सीड्स को लगा लें। अगर पुराने हो जाएंगे तो वो फिर उनके चांसेस भरने के बहुत कम हो जाते हैं। 1 ईयर के बाद ये अच्छी तरह ब्लूमिंग भी करते हैं, और ये सीड्स की जो लाइफ होती है वो अच्छी होती है। और अगर मैंने 2 साल रख लिए थे ये सीड्स इनके, तो फिर ये अच्छी तरह से ब्लूमिंग नहीं करते हैं बल्कि वो ख़राब हो जाते हैं। तो इनके हम हर साल ही कलेक्ट कर सकते हैं सीड्स, और नेक्स्ट ईयर के लिए इनको सेव कर सकते हैं। तो स्नैपड्रैगन के तो बहुत ज़्यादा सीड्स बन जाते हैं इनके,
और इनके स्कल की तरह बने हुए सीड पॉड्स होते हैं। स्कल मीन्स के खोपड़ियों की तरह के बने हुए होते हैं और छोटी-छोटी खोपड़ियाँ खूबसूरत भी लगती हैं। और जब वो पक जाते हैं और ब्राउन हो जाती है, पहले तो वो ग्रीन खोपड़ियाँ होती हैं, स्कल जो होते हैं ग्रीन कलर में होते हैं। जब वो पक के तैयार हो जाते हैं तो ब्राउन कलर में हो जाते हैं और बाज़ औक़ात ये खुल जाते हैं, ओपन हो जाते हैं और स्प्रिंकल कर देते हैं अपने तमाम ही सीड्स को। तो इनको हम जो इनके स्कल बने हुए होते हैं उनको तोड़कर इनमें से बहुत सारे सीड्स हासिल कर सकते हैं और ढेरों की तादाद में इनमें से सीड्स आते हैं। तो उनको नेक्स्ट ईयर के लिए आप सेव कर लें और फिर उनसे बहुत सारे जो हैं हमें फ्री के प्लांट्स हासिल हो जाते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।